दोस्तों शर्मीली गब्बर भाई को चिकन का पीस देती है और गब्बर भाई पीस को खाने लगते हैं और शर्मीली के पता नहीं क्या होता है। शर्मीली गब्बर भाई को थप्पड़ मार देती है और गब्बर भाई गिर जाते हैं और शर्मीली गब्बर भाई के ऊपर चिल्लाने लगती है। फिर गब्बर भाई घर में तोड़फोड़ मचा देते हैं। फिर वह डंडा लेकर घड़े पर मारते हैं और घड़े फूट जाते हैं। फिर शर्मीली के गला दबाते हैं तो शर्मीली रोने लगती है। गब्बर भाई घर से दूल्हा बनकर निकलते हैं और गाड़ी में बैठकर जाने लगते हैं तो वह छमिया के पास पहुंच जाते हैं और उनका स्वागत करने छमिया की बहन जाती और इधर मोंटू केला खा रहा होता है और वह केला का चिकला फेंकता है तो गब्बर भाई फिसलकर छमिया की भाभी की साड़ी पकड़ लेते हैं और उनके हाथ में एक घड़ा था। वह घड़ा छूटकर मौलवी के हाथ में आ जाता है और उनके ऊपर सऊदी अरब वाली क्रीम गिर जाती है। फिर दूल्हा एक गर्म पानी में गिर जाता है। दोस्तों आगे देखने के लिए सब्सक्राइब करें।